تعالى في شان حبيبه مخبرا وحاكما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اور گونج پا دو سارے الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا جن مجمع دل اٹھ دی بولنا الصلاۃ اللہ رب العالمین دی حمد و ثنا کے بعد پیارے نبی احمد مجتبی حبیب کبریا فخر الانبیاء شب اسراء کے دلہا والی کائنات جانے کائنات بلکہ جانے جہانے کائنات جناب حضرت محمد مصطفی ہر بندہ بلند آواز نہ بولے صلی اللہ اچھی بولو یار صلی اللہ آپ دی بلند بارگاہ دے اندر درود و سلام دا نذرانہ پیش کرن تو بعد سامعین محترم اسی بڑے پاکاں والے ہاں کہ اسی گل شروع کیتی ہے اللہ دے یار حضرت ابراہیم نے انہاں دا مہینہ بھی نزدیک ہے بابا جی اور ماشاءاللہ بابا جی اعظم نہریا صاحب ہر سال عید دوسرا دن جناب حضرت ابراہیم دی یاد وچ پروگرام کردے ہیں ہن وی سارے نوں دعوت ہے کہ عید دوسرے دن بعد بابا جی دے ڈیرے تے بہت بڑا میلاد ہو رہا جے دے اندر بڑے بڑے اعلی نات خان انہاں کعبہ تشریف لا رہے نے تسی تشریف لانی ہے کیوں میں کوئی جانور لوں گا تسی جانور لو گے ارسلان بھائی لین گے سمیر بھائی سہیل بھائی حاجی صاحب لاکھ روپے دا دو لاکھ دا ٹائی جن جن کسے نوں توفیق ہے ہر ایک نے جانور لینا ہے قربانی واسطے تے پوچھا جانا بھائی اتنے پیسے کیوں خرچ کر رہے ہیں ہے توجہ ذرا میرے وال اتنے پیسے کیوں خرچ کر رہے ہیں ہر عاشق دے دل دی آواز آوے گی اے میں اپنے لئی خرچ نہیں کر رہا اللہ دے نبی ابراہیم دی سنت نو زندہ پیا کرنا ہوں بابا جی اور سہیل بھائی 4000 سال گزر گئے نے بولو کنے کچھ ہی بولو کنے یار 4000 سال گزر گئے نے میرے بزرگ بیٹھے نے اللہ دے نبی نے عمل کیتا ہوئے تے آج بھی گلی گلی کوچے کوچے نگر نگر ہر جگہ خلیل دی اس سنت نو زندہ کیتا جا رہے ہیں وہ کیوں کیتا جا رہے ہیں جی تسی ایک بار بولو نا سبحان اللہ تے پھر میں قرآن پڑھ دینا اللہ رب العالمین دا قرآن بولیا فرمایا ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی ذرع عند بیتک المحرم ربنا یقیم الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس حضرین محترم اللہ دے نبی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جدوں اپنی بیوی تے اپنے بچے نو اس جگہ تے چھوڑ کے چلے گئے نے حضرین محترم جتھے نہ کوئی جگہ وے نہ کوئی جناب علی کو پرندہ وے نہ کوئی جانور وے جگہ تے او کیڑی جاندی ہے جڑی آباد ہوے ہن قران تے حدیث کہندے نے اس ویلے او جگہ بے آباد ہے اللہ دے نبی چھوڑ کے جا رہے نے تے نالے پشان مڑ کے ویندے نے بیوی تے بچے ول ویندے نے تے کی کہندے نے مولا میں اپنی بیوی تے اپنے بچے نو اس جگہ تے چھوڑ کے جانا پیاں وا جڑی بے آباد ہے جتھے نہ کوئی پرندہ تے نہ کوئی انسان ہے پر مولا میں تیری بارگاہ وچ دعا کرنا وا حضرین محترم دعا کیڑی ہے اللہ دے نبی ابراہیم کہندے نے مولا اے جگہ تے بے آباد ہے اینو آباد کر دے بولو اینو سارے بولو ہاتھ اٹھا کے اینوں آباد کر دے پھر بابا جی اعظم نہریا صاحب کائنات والے نے ویکھیا کائنات والے نے ویکھیا پھر اللہ نے او جگہ ایہو جی آباد کیتی ہے اج ساڈی مسجد دے اندر بڑا رش وے بڑا جرمٹ وے سامعین محترم ہور بڑی مسجد ہوے گی بڑا رش ہوے گا بڑا جرمٹ ہوے گا اج کائنات دا امیر ہوے غریب ہوے بادشاہ ہوے پیر ہوے حاجی صاحب شرط اے وے او محمد دا کلمہ پڑھن والا ہوے او دا دل کردا اے کیڑا ویلا ہوے میں بیت اللہ وچ چلا جاواں جا کے میں طواف کراں جا کے میں سجدے کراں جا کے میں کعبے دی زیارت کراں اے دی وجہ کی اے اللہ دے نبی کہہ رہے نے مولا میں اپنے پتر نو تے اپنی بیوی نو اس جگہ تے چھوڑ کے جا رہا ہاں جڑی بے آباد ہے جڑی بے آباد تے کی کہندے نے ربنا لیقیم الصلاۃ
बोलिएगा सुभान अल्लाह। या अल्लाह मेरी औलाद नू नमाजी बना दे, नमाजी बना दे, नमाज कायम करने वाला बना दे, मेरे नुक्ते नू जाया नहीं करना। रब्बा नाल युकी याला मेरी औलाद नू नमाज कायम करने वाला बना दे। कायनात विच रहने वाले हो, आज भी तुसी मक्का शरीफ चले जावो, सामाई ने मोत्रमो उत्थे जाके तुसी वेख्या जे कोई नमाज पिया पढ़ दावे, कोई रुकू पिया कर दावे। फिर उन्होंने एहो जी नमाज कायम की है, एहो जी नमाज कायम की है, जिस तरह मैं पिछले जुमे भी अर्ज कर रहा सा, हजरत सैयदा हाजरा ने इंज अपने पुत्र नू सफा से लटाया, सफा मरवा पहाड़ियां ते लटाया वे। सैयदा हाजरा ने वेख्या हुण पानी भी मुक गया है, अपने पुत्र नूं किते जगह ते छोड़ के आवांगा ना, किसी स्कूल च दाखिल करा के आवांगा या कि उन्होंने रिहाश बना के दवांगा ना, देखांगा भी ये इलाका आबाद है, इतने सीवरेज का निजाम ठीक है, इतने जनाब आबादी आवे तो रौनक आवे, उस जगह से आबादी बनाई जाती है। पर वाला दे यार तो साथे हक की अदा कर छड़े, नहीं बोले उची बोलो सुभान अल्लाह। उस जगह से छोड़ के आए ने जिथे आबादी भी कोई नहीं बाबा जी, जिथे परिंदा भी कोई नहीं, इंसान भी कोई नहीं, उस जगह से छोड़ के आ गए ने। ते बीवी ने भी आख्या सोने तुसी तुर जावो, मैं राजी हाँ। अल्लाह फरमाया जेड़ा मेरी रजाद च राजी हो जाता वे मैं पूरी कायनात नू ओदे ते राजी कर देना, पूरी कायनात नो दे ते राजी कर देना वा। हर बंदा नू सलामा करेगा। आउन अल्लाह दे नबी इब्राहिम दी दवा दा असर वेख्या जे। हुण हजरत हाजरा ने वेख्या, बड़ी तवज्जो दा तालबा, हजरत हाजरा ने वेख्या कि पानी मुक गया, खजूरां मुक गईयां, गंदम मुक गई, सत्तू मुक गए। हुण अपने पुत्र नू अपना दुध पिलांदियां ने, दुध भी खुशक हो गया। सामाई ना मोहतरम अल्लाह दा कुरान कहंदा वे बीबी हाजरा कदी सफा पहाड़ी ते जा बोलो यार सुभान अल्लाह। कदी सफा पहाड़ी ते जांदियां ने, कदी मरवा ते जांदियां ने, फिर दौड़ियां दौड़ियां आउंदियां ने, अपने पुत्र वल वेखदियां ने। पुत्र नूं बाबा जी एक पत्थर ते लटाया वे, आके पुत्र दा मुंह चुमदियां ने, फिर टुर जांदियां ने। कुरान ते हदीस दसदा वे जिस वेले सैयदा हाजरा ने सत चक्कर लगाए, हाजरी ने मुतशम अल्लाह फरमाया ऐ जबरील जी रब्बे जलील, फरमाया वेख हाजरा मेरी रजा मन के, मेरी रजा मन के उस जगह ते आइए जिते कोई आबादी कोई नहीं, जिते शहर कोई नहीं, मेरी रजा मन के आइया ऐ जबरील जी मौला, फरमाया जल्दी टुर जा, या ला की करना वे। फरमाया वेख मेरे नबी दा पुत्र इस्माइल एड़ियां पिया रगड़दा। सारे बोलो हाथ उठा के सुभान अल्लाह। वेख मेरे नबी दा पुत्र इंज एड़ियां पिया रगड़दा, या ला मैं की करा, या ला मैं की करा। अल्लाह फरमाया ऐ जबरील थलू चश्मा पानी दा जारी कर दे, थलू चश्मा पानी दा जारी कर दे। या ला चश्मा केहो जिहा होवे? अल्लाह फरमाया चश्मा एहो जिहा होना चाहिदा वे जिहड़ा जिहड़ा क़यामत तक आपे जमजम पींदा ही रहेगा, शफावां मैं देई जावां। कोई अमीर पीवे गरीब पीवे, अज जिहदे कोल पैसे आए ने अच्छा मशरूम पींदा है, जिहदे कोल होर चंगे पैसे ने आला क्वालिटी दी बोतल पींदा है, ते माड़ा चलो जो भी आए बिस्मिल्ला। अल्लाह फरमाया इहो जिहा पानी बना दे, इहो जिहा चश्मा जारी कर दे। मैनू नहीं पता तुसा नुक्ता लैना कि नहीं लैना, इहो जिहा चश्मा जारी कर दे जिहड़ा पींदा जावे मैं उहनू शफावां ही दिंदा जावां।
क्यों हाजरा मेरी रजा मन के मैं की कह रहा मेरी रजा मन के इत्थे बैठी है ते जड़ा मेरी रजा बन के मेरे आसरे बन के बह जांदा वे बाबा जी मैं उन्हूं कायनात दा आसरा ही बना देना वा है एक शेर रल के पढ़ लिए तो फिर की जनाब अली क्या बात है रब भी बाबा जी निस्बती देंदा वे ते की पढ़ने जिंदगी दा मजा आवे सरकार दे बूवे ते बुजुर्गों नु मैं नहीं कहना नौजवान मेरे मिलकर पढ़ेगा तो जरा होर ईमान ताजा हो जाए हैं जी इन्हें नौजवान के हाथ बुलंद हो जाने चाहिए ने तो की कहना मिलके जिंदगी दा मजा आवे सरकार मदीने जाना मक्के जाना हाथ उठा के बोलेगा जिंदगी दा मजा आवे सरकार ते भूवे ते मौत आवे ता सर होवे दोनों बाजू बुलंद करके दुआ कर लो मौत आवे ता सर हो वे सरकार ते पूवे ते मौत आवे ता सर हो वे सरकार हाजी साहब रब वेंदा ही निस्बत है रब की वेंदा है निस्बत वेंदा है देखो ना यार तुसी आप लोग बड़े दानिशवार हो बड़े लिखे हो वो जिहड़ा नबी दे कदमां ते थल्लों पानी निकले हाजी भी पी रहा है नमाजी भी पी रहा है तहज्जुद पढ़न वाला भी पी रहा है और जिन्हें भी पानी लेना मेरे नबी ने फरमाया पानी बह के पियो तो कितना सामा च पियो बोल छड़े सुभान अल्लाह यार और जेड़ा भी पानी है कोई होवे पानी आला होवे माड़ा होवे फरमाया पानी बह के पियो पर आबे जमजम दी शान की है मैं निस्बत दे गल कर रहा अल्लाह फरमाया नबियो पानी पियो उची बोलो यार है अल्लाह फरमाता नबियो पानी पियो वलियो पानी पीवो सहाबियो पानी पीवो या अल्लाह पानी नु किस तरह पीना में मेरे बुजुर्ग बैठे ने वो जाजे कराम सारा सिलसिला वे के आए ने आज भी पाकिस्तान दे विच जिस वेले वो आबे जमजम आ जांदा वे हर बंदा कहंदा जी मेनू पानी दिया जे मैं पीना वे पर हर बंदा बाबा जी जदों पानी पीवेगा खड़ा हो जावेगा हाथ उठा के बोला सुभान अल्लाह आज भी जदों कोई आबे जमजम पीवेगा काबे वाल मुंह कर लेगा पूछा जावेगा ओ पानिया क्या तू मिठा वे आबे जमजम बोल के कहंदा वे मैं मिठा ते नहीं मैं फिका वा पर तेनू हर कोई खड़ा हो के क्यों पीता वे आबे जमजम तू जरूर आवाज आवेगी लोगों मेरा कमाल ते कोई नहीं पर मैं नबी दे कदमां नू चुमया होया ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕਦਮ ਚੁੰਮ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਫਿਰ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਉਹਨੂੰ ਚੁੰਮਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਐਵੇਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਬੰਦੇ ਮੈਂ ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਤਫਸੀਲ ਡਿਟੇਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਫਿਰ ਕੋਈ ਹੱਥ ਥੱਲੇ ਨਾ ਰਵੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਅਰਸਲਾਨ ਭਾਈ ਦੋ ਉਮਰੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਵੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਬੂਵੇ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਰ ਹੋ ਮੈਂ
निस्बत पाका दी मिल जावे वो जन्नती है हाथ थले ना रवे पावे बैठा होवे कुत्ता कोई गार सीने ना जोर लगाओ ना जरा नौजवान पावे बैठा होवे कुत्ता पावे बैठा होवे कुत्ता कोई गार आओ अजीजा ने ग्रामीण गल लंबी ना हो जावे आओ फुरके माजे च बह के पूरी दुनिया तक पैगाम जा रहा वे रबे काबा दी कसम है जदू सजदा हाजरा ने सात चक्कर लगा ले कदी सफा ते जांदियां ने कदे मरवा ते जांदियां ने अल्लाह फरमाया जबरील चश्मा जारी कर दे हुण जड़ियां सात दौड़ां जनाबे सजदा हाजरा ने लगाईयां ने अल्लाह ने उन्हां दौड़ां नूं जाया नहीं कीता अल्लाह ने उन्हां दौड़ां नूं जाया नहीं कीता अज लोग कहंदे ने ऐ जिहड़े अल्लाह दे बंदे ने इह ते कुछ नहीं सकदे कर कुछ नहीं सकदे मैं क्या कर ते कुछ नहीं सकदे तेरे बकौल पर जिहड़े रब दे यार हुंदे मकबूल हुंदे ने जिहड़े अल्लाह दा जिक्र करन वाले हुंदे ने जिहड़े ओहदी रज़ा मन के बह जांदे ने फिर कुरान चो आवाज़ आउंदी है या अय्या तुहन नफ्सुल मुतमईना लवाना पिया वे आवाज आई इन सफा मैं कुरान पढ़िया बोलो सुभान अल्लाह इन सफा वल मरवाता मिन शायर अल्लाह फरमांदा लोगो ए जड़ी सफा पहाड़ी है ए जड़ी मरवा पहाड़ी है अल्लाह फरमांदा मेरियां निशानियां बन गईयां ने या अल्लाह ओ पत्थर ओ पहाड़ियां तेरियां निशानियां किवें बनियां ने मेरा जाया नहीं करना लेकिन ए भी तो पत्थर है ए पत्थर लगा है बड़ा मोटा अल्लाह कहंदा मेरी निशानी या अल्लाह पत्थर जेड़ा बोलदा ही नहीं सुनदा ही नहीं वजो जी तुहाडी निशानी किवें बन गई है जेड़ा बंदा मेरी गुलुके नु जाया करेगा मेनू बड़ा दुख रहेगा अल्लाह फरमाया इन सफा वल मरवा तमिन शायर अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह अल्लाह फरमांदा सफा ते मरवा ए सफा ते मरवा पहाड़ी मेरी निशानी ए सफा ते मरवा पहाड़ी मेरी निशानी या अल्लाह तेरी निशानी क्यों बन गई है या अल्लाह तेरी निशानी क्यों बन गई है आवाज आई ओए लोगो इस पहाड़ी दे उत्ते मेरे यार इब्राहिम दी बीवी हाजरा ने मेरे नबी वास्ते दौड़ा लाइया होया ने पहाड़ी ते मेरे यार नबी इब्राहिम दी बीवी ज़ौजा ने हजरत हाजरा ने दौड़ा लाइया ने या अल्लाह उन्हें दौड़ा ते अपने पुत्र वास्ते लाइया ने मैं की कह लगावा उन्हें दौड़ा ते अपने पुत्र वास्ते लाइया ने या अल्लाह तेरी निशानी किवें बन गई अल्लाह फरमाया हाजरा साड़ी बंदी है साड़ी रजा मन के इस जगह ते आई है चुके दी वजह की है पढ़े लिखे लोग बैठे ने मेरी नुक्ते नु जाया नहीं करना ए दी वजह ए वे दुआ अल्लाह दे नबी इब्राहिम ने मंगी दवा की मंगी है या अल्लाह ये जड़ी बेआबाद जगह है ना इनू आबाद कर दे मेरे बुजुर्ग बैठे ने बाबे बैठे ने पग बन बंदे दाड़ियां बैठे ने इन्हां नू पता वे अजे भी जदों कोई जगह आबाद हुंदी है ते पानी दे नाल ही आबाद हुंदी है जिन्ना जमीना दे विच बाबा जी नहरां गुजरदियां ने ना उन्हां जमीना दे रेट डबल हुंदे ते जिहड़ियां बरानियां हुंदियां ने जगह उन्हां दे रेट कोई नहीं हुंदे ना उत्थे फसल हुंदी है हुण अल्लाह दे नबी ने दुआ मंगी या अल्लाह इन्हां नू इस जगह आबाद कर अगे की आख्या या अल्लाह लोगों नू इन्हां वल मायल कर दे आए हाय कि लोग दौड़े जाण इन्हां कोल दौड़ दौड़ के आण और दौड़ दौड़ के इन्हां कोल इंतजामिया दा दिल करदा है कि हर बंदा साडी मस्जिद च आवे ते अल्लाह दे नबी इब्राहिम कह रहे ने या अल्लाह हर बंदा तेरे काबे च आवे बोले ने या तुसीं सुभान अल्लाह हुण उत्थे सिर्फ इक मां ते इक पुत्र अरस
सलाम साहब लुत्ता तुहाडे लई तुसीं नकीब हो। एक मां होवे एक पुत्र होवे ओ जिथे परिंदा भी नजर ना आवे ओ जिथे बंदा भी नजर ना आवे जिथे जानवर भी नजर ना आवे ते जदू पानी उबलया ना हाय हाय ओ जदू आबे जमजम उबरया ना आबे जमजम है आबे जमजम उबरया ते जनाबी अली सैयदा हाजरा दौड़ा ला रहीयां ने मेरा ईमान है हजरत इस्माइल कहंदे आउणगे अम्मा अम्मा क्यों दौड़ा पीला नहीं है आख्या पुत्रा ए पुत्रा मैं तेरे वास्ते पानी तलाश पई करनी आ मैं पुत्रा तेरे वास्ते पानी तलाश पई करनी आ। हजरत इस्माइल एड़ियां रगड़ियां होणगियां ते सहेल भाई की कहंदे होणगे अम्मा असी इत्थे पानी लभण नहीं आए असी ते रब दी पहचान कराने आए रब दी पहचान कराने आए हैं। आओ कायनात विच रहण वाले हाजरी ने मुतसम मेरे नुक्ते नु जाया नहीं करना। इस वेले सैयदा हाजरा ने वेख्या आबे जमजम जारी हो गया वे आबे जमजम पानी का चश्मा जारी हो गया वे। मेरे नबी ने फरमाया सहाबा मेरी अम्मा जान ने इंज पत्थर उठाए ने उस चश्मे के इर्द गिर्द दीवार बना दी है सोनिया दीवार क्यों बनाई है। मेरे नबी ने फरमाया तवज्जो तवज्जो सहाबा अगर मेरी अम्मा हाजरा आबे जमजम दे इर्द गिर्द दीवार ना बना दी पूरी रूए जमीन उते आबे जमजम ने फैल जाना सी जिन्ने जिन्ने पीना सी रब ने शफावा दे जानिया। भला होवे मेरी अम्मा हाजरा दा जिन्ने ओदे इर्द गिर्द दीवार बना दित्ती सामने नहीं मतलब मगर मेरे तुसी जुमले नु जाया ना ना करो ते क्या बात है। जिस वेले निकलया ना ओ तू परिंदे भी आ गए दवा मगर इब्राहिम दी मेरी पिछली गल नु जाया नहीं करना ओ परिंदे भी आ गए। जदों परिंदे आए उधरों ने काफला जा रहा है बनू जरहम दा काफला के जा रहा है उन्हां वेख्या ए ते ओ इलाका वे इत्थे ते कदे परिंदे नजर नहीं आए बाबा जी अज परिंदे कितों आए। एक बंदा दौड़दा दौड़दा आया उन्हें वेख्या एक मां ने सोहना जिहा पुत्र गोद च उठाया बोलो कि सुभान अल्लाह अल्लाह वास्ते बोल दो सुभान अल्लाह। उन्हां दी गल कर रहे जिन्हां दे नां ते कुर्बानी दे रहे हैं इंज मां ने सोहना जिहा पुत्र गोद च उठाया ते मां पुत्र वल वेंदी है पुत्र मां वल वेंदा है अम्मा जी असि कल ही आख्या पुत्र घड़ी सुकून कर लै वेखी उसे बंदा की क्यों ओदी रजा मान के बैठे ने जिहड़ी ओदी रजा मान के बैठे ने उन्हां नूं फिर दुनिया की कोई फिक्र नहीं हुंदा क्यों अल्लाह फरमांदा है अल्लाह तहजानू उन्हां नूं फिर खौफ ना कोई डर नहीं रहिंदा क्यों उन्हां दी नजरां मेरे वल हुंदियां जिहड़े नजरां मेरे वल कर लैंदे ने मैं पूरी कायनात उन्हां दे दर ते झुका दिंदा वां। थोड़ी देर तो बाद कबीला आ गया कबीले वाले आके ज्यादा तलबा जी बड़ा लंबा वाक्य होवे आके कहंदे ने असीं पानी पी लिए फरमाया पानी पी लवो पानी पीण तों बाद कहंदे ने मियां ज़ुल्फ़कार साहब जे इजाजत दवो ते इत्थे रह पईए हाय हाय जे इजाजत दवो ते इत्थे जिन्हें रहना उत्ते बोलना सुभान अल्लाह है जे इजाजत दवो ते इत्थे रह पईए। नबी पाक ने फरमाया मेरी अम्मा जान सैयदा हाजरा ने फरमाया तुसीं रह पवो पर कब्जा साडा ही रहेगा हाय हाय कब्जा बोलो नहीं बोले कब्जा साडा ही रहेगा क्यों असीं ओदी रज़ा मान के ओदू बैठे हां जदू कोई नहीं अज जमजम जारी होया ते एवें नहीं जारी होया ते जे तुसीं मैनूं इजाजत देवो ते मैं तुहाडे शहर दे कलंदर डॉक्टर इकबाल दी जुबानी तर्जमा कर देना वा ओ जमजम एवें नहीं भाई अमजद साहब जारी होया जनाबे आली डॉक्टर इकबाल ने एवें नहीं आख्या। हर नौजवान हाथ उठा के बोलेगा हर बंदे नूं शेर आउंदा वे कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तक तकदीर से पहले मैंने पता है हर बंदे नूं शेर आउंदा है कोई लब चुप ना रवे हर बंदा जनाबी अली अपना अपना हिस्सा शामिल कर लवे खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले क्या
हाथ ना थले रवे। खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। खुदा बंदे से ना भाई ना हाथ उठा के ना जरा सीने का जोर लगा के बोलो जरा सारे ही। खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। खुदा बंदे से खुद बता तेरी क्यों। उधर नबी ने दुआ की थी इधर जो वेखी जा रहे ने अल्लाह उंजी करी जा रहे हैं ते पता अगली दुआ केड़ी सी। उची बोलो ना अगली ये दुआ सी या अल्लाह तवज्जो वरजुक हुम मिन समरात या अल्लाह इना नु ओ फल देई। आय है मैं पंजाबी च या अल्लाह इना नु ओ फल देई जेड़ा किसे नु ना मिलया हो। इन्हां नूं फलां दे नाल नवाज देवी। मैं पिछले जुमे भी अर्ज कीता सी सामा इन्हां मोहतरम अज ए जिहड़े फल पाकिस्तान दे विचों जांदे ने हाजरी नमत समिंडिया दे विचों जांदे ने पूरी रूवे जमीन नूं तू जनाबे अली फल आउंदे ने हजरात तों मक्का शरीफ जिथे जमीन बिल्कुल जनाबे अली बड़ी गर्म ते बड़ी सख्त वे जिथे खजूरां तों इलावा मियां ज़ुल्फ़कार साहब कोई फल अक्सरियत नाल नहीं हुंदा। पर तुसीं मैं ना हाजियां कोल सुणिया वे अपने उस्तादां कोल सुणिया वे अज ओ फल जड़ा दुनिया दे किसे कोने तो ना मिले मक्के दी मंडी च चला जावे। ओए मक्के दी मंडी च टुर जावे अज भी तेनू फल मिल जावेगा। एदी वजह की है अल्लाह दे नबी ने दुआ कीती ओ ये दुआ करिए वरजुकहुम मिन समरात लअल्लहुम यशकुरू। हजरत इब्राहिम ने भी सारा मंजर वेख्या होगा ते मियां मुहम्मद बख्श की कहंदे ने जे रब दिल दियां ए अखियां देवे ते चानण होवे नूरों नबियां नूं ओ सब नजरी आवे। ओए क्या नेड़े क्या दूरों। ये नबियां नूं और वलियां नूं अल्लाह ने फजीलता और एजाज बख्शे ने ओ क्यों ओ हर काम ओ करदे ने जेड़ा उन्होंने प्रैक्टिकल पहले कीता हुंदा। सामने मुत्रमो जेड़ा पिछली उम्रे बच्चा मिलिया फिर वीरान जगह ते छड़ के अकल नहीं मंदी कि कोई बाप अपने पुत्र नु छड़ के जावे। लेकिन पढ़े लिखे लोग बैठे ने हजरत नबी दा हर फेल हर काम उम्मत वास्ते हुंदा और नबी वेख के हुंदा वे दुनिया ते आके नबी नहीं बंदा नबी हुंदा ही होवे जेड़ा आलमे रवा जिन्हें मेरे नबी की नबूवत गवाही दी। अज कोई कहे जी मैं दुनिया दा के नौजवान नबी बन गया ना ना नबी ओ ही ने जिहड़े आलमे रवा दे जिन्ना जनाबे अली इकरार कीता वे। सामने मोहतरम तवज्जो मेरा जुमला आखरी और फाइनल जुमला वे चूंकि अल्लाह दे नबी ने दुआ की थी और ओ वेला आ गया कि अल्लाह ने ना आबे जमजम दे विचों दुध दी ताकत भी अता कर दित्ती। बाद उलमा मुफस्सिर ने कहा शायद दी ताकत भी अल्लाह ने इहदे विचों अता कर दित्ती है। हुण जिस वेले इस्माइल नूं भुख लगदी है जनाबे सजदा हाजरा नूं भुख लगदी है ऐ बुजुर्ग मेरे बैठे ने अज भी कहंदे ने ओए लोगो जमजम पी लईए अज भी भुखां दूर हो जांदियां ने अज भी थकावटां दूर हो जांदियां ने। इक मां ने इक पुत्तर इंज जमजम पी भी जांदे ने ना भुख लगदी है ना प्यास लगदी है ना थकावट हुंदी है। ए केड़ा पाणी है जिन्हों लोग आबे जम जम कहंदे ने ते फिर शायर की कहंदा है आबे मैं जम जम पीवा। हाय हाय दिल ते हर एक दा करदा पिया वे हैं ते हाथ थले ना रवे ते की कहना है आबे मैं जम जम पीवा ओथे मैं मरा ते जीवा। आहा फ्रंट वाले बंदे जरा उच्ची बोलणगे हाथ उठा के आबे मैं जम जम पीवा। ओ किड्डी सोहनी दुआ हो रही यार जुमे विच यार आबे मैं जम जम पीवा ओथे मैं मरा ते जीवा आबे
पीवा उथे मैं मरा त जीवा सोने कदमी लाला सोने कदमी लाला मैं ओ गन हारिया हूँ हाथ हो चुकेगा जिसने मदीने जाना कर लो तैयारिया जिसने जनाब टिकट भी जमा कराई अपनी दरखास्त तुसी तो हाथ उठा के बोलो ना जिसने मदीने जाना कर लो रब्बे काबा की कसम कदे कदे जुबान जुमला निकले तो रब कबूल कर लेना जी कबूल वैसे बुजुर्ग बैठे हो हर वेले ही करता है लेकिन कदे कदे एना बुजुर्गों की मौजूदगी च सफेद दाढ़ियां वालों की जो जबान जो जुमला निकले तो रब उंजी कर देता जे है तो मैं कहांगा कोई बंदा इस सादा तो महरूम ना रहे तो की कहना है आबे मैं जमजम पीवा ओथे मैं मरा त जीवा आबे मैं ओथे मैं मरा त जीवा सोने कदमी लाला मैं ओ गनहारिया जिसने मदीने जाना कर लो जिसने इंशाल्लाह अगले जुमे असी बैतुल्लाह दा जरा जिक्र खैर करांगे कि अल्लाह दे नबी इब्राहिम ते इस्माइल ने रब दा घर किवें बनाया इंशाल्लाह अगले जुमे मौजू होएगा अल्लाह ताला मेरी तुहाडी हाजिर कबूल फरमाए आमीन वाखुदा वल हमद।